Hello बच्चों, let's read the question. The question says, explain the froth flotation process for concentrating sulfide ores. So, key point for this question is to learn about the concentration of ore. So, the key point is dressing of ore or the concentration of ore. और ओर हमारा कौन सा है? सल्फाइड ओर. So let's learn about the basic principle involved in this. The basic principle involved in this is principle for froth flotation. Differential wetting characteristic of ore and gangue with oil and water. Ore gets wetted with oil and gangue get wetted with water. अगर हम इसका सिंपल सा एक डायग्राम देखें, वी विल टेक अ टैंक. फ्रॉथ फ्लोटेशन के लिए हम एक टैंक लेते हैं जिसे हम कहते हैं फ्लोटेशन सेल. फ्लोटेशन सेल के अंदर हम मिक्सचर लेते हैं ऑफ द गैंग्यू एंड द पाइन. पहले हम मिक्सचर डालते हैं ओर का अलोंग विद द गैंग्यू इन अ मिक्सचर ऑफ पाइन ऑयल एंड वाटर. तो यहाँ पर हमने मिक्सचर ले लिया पाइन ऑयल का और वाटर का, जिसके अंदर हमने अपना ओर मिक्स कर दिया. अब नाउ वी हैव अ पाइप जिसमें से हम वाटर एयर कंप्रेस्ड एयर ब्लो करते हैं. लेट्स मेक अ पाइप. जैसे कभी कभार हम कोल्ड ड्रिंक से पीते वक्त उसमें एयर ब्लो करते हैं तो हमारे पास बबल्स आ जाते हैं, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर हमारे पास एक पाइप होती है जिसमें से हम कंप्रेस्ड एयर पास करते हैं. जैसे ही ये कंप्रेस्ड एयर इसमें जाती है, मिक्सचर आपका एजिटेट होता है और ये एजिटेशन की वजह से आपकी फ्रॉथ बन जाती है. और दिस फ्रॉथ यहाँ पर कंटेन्स ये फ्रॉथ जो होती है ये पाइन ऑयल की फ्रॉथ है. और ये जो सारी फ्रॉथ है वो आपके ओर को अपने ऊपर ले लेती है. तो हमारे पास यहाँ पर सारे सल्फाइड ओर्स कलेक्ट हो जाते हैं. और जो गैंग्यू है, जो इम्प्योरिटीज थी, अर्थी इम्प्योरिटीज, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि ये फ्रॉथ में हमारे सल्फाइड ओर्स हैं. और जितने हमारे गैंग्यू थे वो हमारा सारी अर्थी इम्प्योरिटीज नीचे रह जाएंगी. एंड नाउ वी कैन से कि हमारी जो अर्थी इम्प्योरिटीज हैं वो यहाँ पर हमारे कलेक्ट हो जाएंगे. सो दीज वन आर गैंग्यूज. सो इसके बाद वी skimmed off this froth and we just keep it on the another container. और जो फ्रॉथ है थोड़ी देर बाद वो हट जाती है और सारे सल्फाइड और we can easily concentrate. So I hope you understood it well. Best of luck.